बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शबाना है और मैं आपको किचन स्किल्स में खुश आमदीद कहती हूँ। रमज़ान स्पेशल में मैं आज आपके साथ ऑरेंज स्क्वाश की रेसिपी शेयर करूँगी। रमज़ान से पहले आप इसको बनाकर रख लें। बहुत ही हेल्दी ड्रिंक की रेसिपी है। ऑरेंज स्क्वाश के लिए लिया 1 दर्जन मेरे पास किन्नू है। सबसे पहले मैं इनका छिलका उतारूँगी और मशीन में डालकर इनका जूस तैयार कर दूँगी। शीरा तैयार करते हैं। शीरे के लिए लिया आधा किलो मेरे पास चीनी है, 1 कप पानी का है। लो फ्लेम पर तकरीबन 15 से 20 मिनट शीरे को तैयार करेंगे। चीनी, पानी, जब शीरा तैयार हो जाएगा तो उसमें ऑरेंज जूस को डालेंगे। 3 टेबल स्पून लेमन जूस डालेंगे। 2 से 3 बॉयल आने के बाद मीडियम टू लो फ्लेम पर तकरीबन 40 से 45 मिनट पकाएंगे। शीरा तैयार हो चुका है, इसमें ऑरेंज जूस डाल देंगे। लेमन जूस, ऑरेंज स्क्वाश तैयार है। इसको ठंडा करेंगे। किसी भी एयर टाइट बोतल में डालकर इसको 2 से 3 माह तक के लिए महफूज कर सकते हैं। आइस क्यूब डालेंगे। ऑरेंज स्क्वाश, पानी, अफ्तार में आप ठंडा ठंडा ड्रिंक इंजॉय करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐ हमारे मौला हमारे हक़ में वही कर जो बेहतर है, बेशक तेरी ज़ात बेहतर करने वाली है। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज़।